भालू भालू भालू। एक्चुअली ये बस एक इंसान है। देखते हैं कोई और इसे पहचान पाता है या नहीं। जेक, तुम्हारे पास 10 सेकंड है चुनने के लिए कि तुम कौन से जानवर को आजाद करना चाहते हो। अगर वो इंसान हुआ तो मैं तुम्हें $10,000 दूंगा। गलत चुना तो तुम एक जंगली जानवर को आजाद करोगे। क्या सच में? गो। ओह माय गॉड। कौन सा जानवर? हमें लगता है एक इंसान है। 6 सेकंड में मैं किसी को आजाद करूंगा। एलिगेटर। 3, 2, मैं किसे गोरिल्ला, आजाद गोरिल्ला, करूं? गोरिल्ला। तुम चाहते हो मैं गोरिल्ला को आजाद अरे करूं? पता नहीं। अरे बाप रे। तुमने सही गेस किया। ये लो $10,000। थैंक यू सो मच। कितने प्यारे हैं ना। सब्सक्राइब